कफ कफ जो होता है वो एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है बॉडी का। इसमें होता है इंटेंडिंग टू रिमूव इरिटेंट एंड ऑक्यूमुलेटिव सिक्रीशन फ्रॉम द रेस्पिरेटरी पैसेज। तो ये रिमूव करता है जो एक इरिटेंट और जमा हुआ सिक्रीशन होता है, उसको रेस्पिरेटरी पैसेज के थ्रू रिमूव करने का काम होता है। तो कफ हमारे पास जो है वो एक हमारी बॉडी का प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, जो कि दो टाइप का होता है, प्रोडक्टिव और नॉन प्रोडक्टिव। जो प्रोडक्टिव कफ होता है ना वो यूज़फुल कफ होता है, और जो नॉन प्रोडक्टिव कफ होता है जिसे हम ड्राई कफ बोलते हैं, ये यूज़लेस कफ होता है। अब हम देखते हैं क्लासिफिकेशन ड्रग्स फॉर कफ। तो इसमें हमारे पास 4 क्लासेस आती हैं, जिसमें एंटीटसिव जो कि कफ सेंटर सप्रेसेंट होती हैं, दूसरा है एडजुवेंट एंटीटसिव, तीसरा है फेरेंजियल डिमल्सेंट, फिर आता है एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट जो होते हैं वो सूथिंग इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं। अब हम यहाँ पे देखते हैं जो एंटीटसिव कफ सेंटर सप्रेसेंट है उसमें आता है ओपियोइड्स, नॉन ओपियोइड्स, एंटीहिस्टामिन एंड पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर। ओपियोइड्स के अंदर जो ड्रग्स आते हैं वो है कोडीन और फॉलकोडीन। नॉन ओपियोइड्स में जो आती हैं वो है नॉस्कापिन, डेक्स्ट्रोमिथाफिन। फिर हम देखते हैं एंटीहिस्टामिन्स। एंटीहिस्टामिन में जो ड्रग्स आती है वो है प्रोमिथार्जीन, क्लोराम्फेनिरामिन, डाइफिनाइलहाइड्रामिन। एंटीहिस्टामिन्स हमको आगे और भी क्लासिफिकेशंस में देखने मिलेगा। फिर जो पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर है उसमें कौन सी आती है, प्रीनॉक्सडायाजीन। प्रीनॉक्सडायाजीन ये हमारा पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर होता है। तो ओपियोइड्स में तो हम सिंपली याद रखेंगे कोडीन वाले आ जाएंगे, तो उसमें एक कोडीन आ जाएगा, एक फॉलकोडीन आ जाएगा। अब जो नॉन ओपियोइड्स है उसमें नो है, तो नो से हो जाएगा नॉस्कापिन, और ओपियोइड्स में जो डे आ रहा है उससे हो जाएगा डेक्स्ट्रोमिथाफिन। फिर एंटीहिस्टामिन्स में हम जैसे एलर्जी हो गई हमको, तो हम कैसे भगाएंगे उसको, पीसीएम होता है, वैसे ही हम इसको क्या याद करेंगे, पीसीडी, प्रोमिथार्जिन, क्लोराम्फेनिरामिन, डाइफेनाइलहाइड्रामिन, डाइफेनहाइड्रामिन। फिर पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर को पी से पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर, पल्मोनरी और तो प्रीनॉक्सिडायाजीन। फिर हम देखते हैं एडजुवेंट एंटीटसिव्स। एडजुवेंट एंटीटसिव में हमारे ब्रोंकोडायलेटर्स आ जाते हैं। अब हमने ये जब हम ब्रोंकियल अस्थमा पढ़ेंगे उसकी ड्रग्स याद करेंगे, तो उसमें भी हमारे पास ब्रोंकोडायलेटर्स आएंगे, जिसमें साल्ब्यूटामॉल और टर्बूटलिन आएंगे। तो इसमें भी जो एडजुवेंट एंटीटसिव्स है उसमें ब्रोंकोडायलेटर्स आ रहे हैं, इसका एग्जाम्पल भी साल्ब्यूटामॉल और टर्बूटलिन है। फिर फेरेंजियल डिमल्सेंट्स, इसके अंदर हमारे लॉजेंजेस हो गए, सिरप्स, ग्लिसरीन और लिक्यूराइज, ये सारी चीज़ें होंगी। फिर जो हमारे पास एक्सपेक्टोरेंट होते हैं ना, एक्सपेक्टोरेंट 2 टाइप के होते हैं, एक सिक्रीशन इन्हांसर और एक म्यूकोलाइटिक्स। जो सिक्रीशन इन्हांसर है तो उसमें तो 2 पोटेशियम वाले ही आ जाएंगे, पोटेशियम सिट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड। फिर एक है ग्वाइफेनेसिन। तो हमारे पास हम 2 ही मेन याद रखें, पोटेशियम सिट्रेट एंड पोटेशियम आयोडाइड। फिर हम म्यूकोलाइटिक्स में देखें तो म्यूकोलाइटिक्स में क्या है, 2 हमारे पास सिस्टीन्स आएंगे। म्यूकोलिटिक है ना, तो इसमें हमारे पास 2 क्या आएंगे, सिस्टीन आएंगे, जिसमें से एक है एसिडाइल सिस्टीन, एक है कार्बोसिस्टीन। और 2 हमारे पास हैं जो ब्रोमहेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सोल। तो ए बी एम्ब्रोक्सोल एंड बी से ब्रोमहेक्सिन। तो हमने इसकी 4 क्लासेस पढ़ी, एंटीटसिव्स, एडजुवेंट एंटीटसिव, फेरेंजियल डिमल्सेंट एंड एक्सपेक्टोरेंट। फिर उसके अंदर हमने अलग से ड्रग्स पढ़े कि कौन कौन से ड्रग्स आते हैं इसमें,